हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम आपको दिखाएंगे और बताएंगे कि बकरों के दांत कैसे चेक करने हैं कि वो धोंदा है कि नहीं। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम काला जी की हाल है। अस्सलाम वालेकुम काला जी है जी। काला जी बहुत गुस्से इचने थे। असा तो तकाने हैं कि दांत किस चेक करने ने। यूं करना अपने बकरे को। ओह माय गॉड, दिस इज सो पसंद आप। ये यूं करना तो इंज तुसा तकाने दांत। 3 2 1 पिल्ले इंज ज़्यादा